अंजलि अपनी नौकरी का अपॉइंटमेंट देने के लिए जाती है। वो बोलती है, अबे तेरी भैंस की आँख गाड़ी देखकर चला और उसका सैंडल नाली में फंसकर टूट जाता है। अंजलि बोलती है, तेरी वजह से मेरी नई सैंडल टूट गई। साले कैसे भी करते हैं। अपॉइंटमेंट देने पहुँचती है। सॉरी बॉस, आज मैं थोड़ी देर हो गई। रास्ते में एक बंदर सा मिल गया था, उसने मेरी ड्रेस भी खराब कर दी और सैंडल भी टूट गया। तो बॉस बोलता है, कहीं वो बंदर में तो नहीं। वो देखकर शॉक हो जाती है और बोलती है, आपकी वजह से मेरी नई सैंडल टूट गई। बॉस अंजलि को नई ड्रेस और सैंडल दिलाता है और दोनों अपने अपने रास्ते चले जाते हैं। लेकिन अंजलि फिर से दुकान पर आती है और बोलती है, मुझे ये सैंडल नहीं चाहिए, आप पैसे वापस कर दो। अंजलि पैसे वापस ले लेती है। तब भी उसका बॉस ये सब देख लेता है। अरे यार, ये कहाँ से आ गया। अगले दिन अंजलि रास्ते से जाती है। वो देखती है कि उसका बॉस ट्रैफिक पुलिस बना है।